मेरी तरह से मत लेना, अंगुली कटा लोगे। थोड़ा थोड़ा लेके फिर वापस कर दो ना। मैंने इनको कहा जैसे अभी इतना ही हो गया ना, थोड़ा लेके और इधर रख दिया। ज़्यादा लोगे तो फिर अंगुली में लगने की संभावना रहेगी ना। समझ में आई? ये देखो ऐसे तुम तो ऐसे काट रहे ऊपर ऊपर से ऐसे है। और तरफ धान काटते हैं ना तो ऊपर से काटते हैं ऐसे ऐसे नीचे से ना, ये देखो ना ऐसे। समझ में आ गई? ला जा कल फिर आएंगे सुबह, अभी सामने भी आ रहे हैं।